तो आज मैं बेचने वाला हूँ अपने सपनों की बाइक को, वो भी 1 रुपए में। क्या आप मेरा बाइक लोगे 1 रुपए के अंदर? नहीं। मेरा बाइक लोगे 1 रुपए के अंदर? मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था कि लोग मेरे सुपर बाइक को 1 रुपए में ले क्यों नहीं रहे थे। पीछे रिक्शे में 2 लोग हैं। अब मैं उनसे पूछता हूँ क्या वो मेरा बाइक 1 रुपए में लेंगे या नहीं लेंगे। मैं अपना बाइक बेच रहा हूँ 1 रुपए में, लेंगे? हम नहीं लेंगे भाई। भाई इन्होंने ना बोल दिया, लेंगे? तो फाइनली भैया ने बोला है कि ये मेरा 1 रुपए का बाइक लेंगे। आपको क्या लग रहा है, ये रियल है या मजाक है? हमको तो रियल नहीं लग रहा है। रियल नहीं लग रहा है? भैया को लेके जा रहे हैं हम लोग इनका 1 रुपए का बाइक देने। ये रहा आपका 1 रुपए का बाइक। भैया ये क्या कर दिया, 1 रुपया का थोड़ा है। फिर मैं भैया से लेता हूँ 1 रुपए और उन्हें देता हूँ अपना बाइक। अगर आपको भी चाहिए तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।